नमस्कार दोस्तों, गैजेट्स क्यूरी में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम रिप्लेस करेंगे अपने इंटरनल एचडीडी ड्राइव को विद एन एसएसडी, जो कि डब्ल्यूडी एलिमेंट्स का एसएसडी है। उससे हम रिप्लेस करेंगे एचपी के G7 सीरीज़ के एक लैपटॉप को। तो और साथ ही जो उसका एचडीडी रहेगा उसको भी हम लोग एक कैडी के सहारे हार्ड ड्राइव को एक्सटेंड करेंगे। तो बने रहिए इस वीडियो में के अंत तक इस पूरे रिप्लेसमेंट को देखने के लिए। सो विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम, लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो सबसे पहले लूँगा मैं टूल किट्स, और जिससे मैं इसको ओपन कर सकूं। और ये है हमारे WD एलिमेंट्स की 240 GB की SSD। और इस टूल किट्स में सभी टूल्स जो रिक्वायर्ड होगा इसको खोलने के लिए वो पूरा है। और सबसे पहले मैं इस लैपटॉप को पलट लेता हूं, और इस लैपटॉप के जो ग्रिप्स है उनके नीचे स्क्रूस है, तो उनको मैं एक एक करके रिमूव करूंगा। सबसे पहले मैं एक ट्वीज़र की हेल्प से इसका ग्रिप को रिमूव कर लेता हूँ। अब मैं एक स्टार हेड स्क्रूड्राइवर से, जिसको कई लोग प्लस हेड स्क्रूड्राइवर भी बोलते हैं, उसके मदद से मैं सारे स्क्रूज को खोल लेता हूँ। उसके बाद जितना भी स्क्रू ड्राइवर है सबको मैं एक अच्छी जगह रख देता हूँ ताकि ये खो ना जाए, क्योंकि ये काफ़ी डेलिकेट चीज़ है। आपको अगर खो गए तो आपको काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। तो मैं इसे काफ़ी संभाल के, जो मेरा किट था उसकी जो वेबर है उसमें ही मैं संभाल के रख रहा हूँ एक साथ सारे स्क्रूज को। उसके बाद दोस्तों एक जो इसका स्ट्राइकर सेट है, और इस किट के साथ जो मिला था मुझे, ये ओपनर किट के साथ जो मिला था, उसके हेल्प से मैं इसका बैक पैनल को खोल लूँगा। आपके पास अगर ये अवेलेबल ना हो तो आप पुराना ATM कार्ड का भी हेल्प ले सकते हैं इसको खोलने के लिए। और हाँ दोस्तों, एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आप ध्यान रखिएगा वो है, आप इसको ओपन करने के लिए कोई प्लास्टिक चीज़ का यूज़ कीजिएगा, कोई मेटल चीज़ का यूज़ मत कीजिएगा, नहीं तो आपका जो कंप्यूटर का इक्विपमेंट है वो ख़राब हो सकता है। एक एंड से मैं इसका ओपनिंग स्टार्ट करूंगा। सो मैंने इसका जो ओपन एंड है वहां से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, मतलब इसका साइड में मुझे एक ओपन एंड मिला है, उससे मैं इसका ओपनिंग स्टार्ट कर रहा हूँ। आप चाहे तो किसी एंड से आपको हेल्पफुल हो या फिर आपको लगे कि आप वहां से खोल सकते हैं, आप उस एंड का यूज़ कीजिएगा।
कि आप देख सकते हैं इस पूरे किट के सहारे मैंने इसका बैक पैनल खोल लिया है और इसका है इंटरनल लुक, और ये है उसका हार्ड ड्राइव जिसको मैं अभी रिप्लेस करूँगा एक SSD के सहारे। और इसमें आप देख सकते हैं डेडिकेटेड खाली स्लॉट भी दिया गया है जिसको एक कैडी के सहारे इसको इस हार्ड ड्राइव को मैं यूज़ भी कर सकता हूँ। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन दिया गया है इस लैपटॉप में। और साथ में देख सकते हैं इसका रैम, जो कि टोटल आप 16 GB तक एक्सपांड कर सकते हैं। हालांकि इसमें कोई एक्स्ट्रा स्लॉट दिया नहीं गया है, आपको इसी रैम स्टिक को ही चेंज करना पड़ेगा। और साथ में आप देख सकते हैं इसमें कोई फैन नहीं है, इसको आप हीट सिंक के सहारे इसमें कूलिंग होता है। सो इस लैपटॉप का ये एक ड्रॉबैक है, अगर फैन या दूसरा कोई कूलिंग सिस्टम होता तो काफ़ी अच्छा होता। तो एनीवे मैं इसको अब रिप्लेस करने जा रहा हूँ WD एलिमेंट्स की जो 240 GB की SSD है उसके थ्रू। लैपटॉप की इंटरनल HDD को ओपन करूंगा एक स्टार हेड स्क्रू ड्राइवर से, जैसे कि आप इस यहाँ पर देख सकते हैं। तो मैं सारे स्क्रूज हैं, यहाँ पे टोटल 4 स्क्रूज हैं, इनको चारों स्क्रूज को खोल देता हूँ और इस HDD को निकाल लेता हूँ। तो दोस्तों अब जो हार्ड ड्राइव बच गया था, मतलब जो HDD हार्ड ड्राइव बच गया था SSD को रिप्लेस करने के बाद, उसको मैं एक कैडी के सहारे इसको एक्सटेंड करूँगा, मतलब इसको भी यूज़ करूँगा। तो इसके लिए पहले मैंने लिया है कैडी, और इसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है। और जितना भी आइटम मैंने इस वीडियो में यूज़ किया है उनका सबका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, और अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो उस लिंक को भी क्लिक करके ये परचेज़ कर सकते हैं। तो इसको पहले मैं इस कैडी की जो स्पेस है यहाँ पे लगा लेता हूँ और इसको पूरा स्क्रू से टाइट कर लेता हूँ अच्छे से। दोस्तों मैंने कैडी लगाने के बाद ये एक चीज़ नोटिस किया है लैपटॉप में कि इसका जो कैडी का स्पेस था उसको एक
प्लास्टिक के सहारे कवर्ड किया गया है और ये काफ़ी लाइट प्लास्टिक था, तो इसको मैं प्लायर के सहारे इसको निकाल लेता हूँ। और इसके साथ ही मैं जो कैडी था उसको दोबारा फिक्स लगा के उस पोर्शन में, और इसका जो बैकलिट है इसको अच्छे से बंद कर देता हूँ। तो दोस्तों इसके साथ ही इस लैपटॉप का जो SSD अपग्रेड था ये सक्सेसफुली कंप्लीट हुआ, और साथ ही इसका जो HDD है इसको भी हमने कैडी के सहारे एक्सटेंड कर लिया। तो दोस्तों जाने से पहले एक रिक्वेस्ट है आपसे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं ऐसे ही नए नए वीडियोस ला पाऊँ। और अगर आपको ये वीडियोस अच्छा लगा है तो इसको ज़रूर एक लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। टिल देन टेक केयर, गुड बाय।